शहद की मक्खियां हम इंसानों के लिए कितनी अहम हैं शहद की मक्खियों को दुनिया में तीसरे नंबर पर अहम तरीन जरे शोबे में पाले जाने वाला लाइव स्टॉक समझा जाता है अंदाजा है कि दुनिया में शहद की मक्खियों की तीस हजार से जायद अकसाम हैं हम इंसान हजारों सालों से शहद की मक्खियां पालते आ रहे हैं ऐसी अकसाम जिन्हें इस तरह पाला नहीं जा सकता उन्हें जंगली शहद की मक्खियां कहा जाता है इनमें मिसाल के तौर पर शहद की बड़ी मक्खियां या बम्बल बीज भी शामिल है शहद की मक्खियां बहुत सी फसलों को बराबर या पोलिनेट करती हैं। इसी वजह से हमारी फूड सप्लाई में इनका एक अहम किरदार है यूरोप में बोए जाने वाले तीन चौथाई पौधे पोलिनेशन के लिए शहद की मक्खियों पर ही इ करते हैं लेकिन हैरान कन तौर पर तहकी से बार बार यही बात मालूम हुई है कि आम शहद की मक्खियों की नस्बत जंगली शहद की ज्यादा बेहतर पोलिनेटर होती हैं एक स्टडी में दुनिया भर में 40 मुख्तलिफ तरह की फसलों का जायजा लिया गया जिनमें छोटे छोटे और बहुत बड़े खेत दोनों शामिल थे इन खेतों में आम शहद की मक्खियों की तरफ से पोलिनेशन और जंगली शहद की मक्खियों की तरफ से पोलिनेशन का मुजना किया गया और नतीजतन मालूम हुआ कि जब जंगली शहद की मक्खियों ने किसी खास तादाद में फूलों को बराबर किया तो इसके नतीजे में पैदावार उसी तादाद में ऐसे फूलों की नस्बत दोगुना थी जिन्हें आम शहद की मक्खियों ने किया था। इसके बावजूद आम शहद की मक्खियां हमारी तवज्जो का ज्यादा मरकज बनी हुई है जब ये फूलों का रस जूस कर वापस अपने छत्ते में पहुँचती है तो वहाँ इस रस और चिपक कर साथ आने वाले पुलिस का के साथ तामुल होता है और नतीजे में एक ऐसी चीज पैदा होती है जिसे हमारी सेहत के लिए बहुत फायदा मंद जाता है यानी शहद इसके बारे में ख्याल है कि यह नजला जुकाम नींद की खराबी और ज़िल्द के मसाइल के हल में मदद करती है लेकिन अब जंगली शहद की मक्खियां भी तवज्जो का मरकज हैं मोहकिन ने मालूम किया है कि ये मखियां जो जहर पैदा करती हैं उसमें एक एंटी इंटरी मुरकब मौजूद होता है जो कैंसर के खिलाफ साबित हो सकता है आम शहद की मक्खियों के जहर में भी कंपाउंड होता है, मगर यह ज्यादा ताकतवर होता है और इसी वजह से वो सेहतमंद खलियों को भी नुकसान पहुंचाता है जंगली शहद की मक्खियों में से एक ऐसी किस्म की मक्खी भी मिली है जिसका जहर सिर्फ कैंसर ज्यादा खलियों को ही निशाना बनाता है इस स्टडी से यह भी मालूम हुआ कि वक्त के साथ साथ शहद की मक्खियों का जहर ज्यादा खतरनाक होता जा रहा है